अयांश, अयांश, हो गया भर के। बहुत सारा चावल लिए हो भाई। देखो जहाज जा रही है ऊपर ना, हेलीकॉप्टर जा रहा है ऊपर ना उड़ के। ध्यान, क्यों गिरा दिए बेटा? और एक ट्राली लाओगे क्या भर के? अच्छा एक ट्राली और भर लो, एक ट्राली हो गया ना, एक ट्राली और भर लो, भर के लाओ। एक ट्राली और भर के गिराओ। तुम्हारे पास ये कौन सी गाड़ी है बाबू? ए सनी, यांश, यांश, देखो कितना सारा चावल है, बहुत अच्छा अच्छा चावल है ना बेटा। क्या भाव में बेचोगे इसको लेके जाओगे तो? बाबू, ए सनी, ए बेचने ले जाओगे आज इसको? क्या भाव बेचोगे? बाबू 50 रुपया किलो है, कितने में है लल्ला? ए यांश, क्या भाव है? 50 रुपया किलो कि 20 रुपया किलो? आए कितने में है? क्या भाव दे रहे हो? आए ए सेठ, क्या भाव दे रहे हो? 30 आए? अरे यार बहुत ज़्यादा महंगा है तुम्हारा चावल तो, 50 रुपया किलो है। आए 20 रुपया किलो दो तो एक आध किलो ले लूँ मैं भी। ओए ओए, यार चावल बेचता है, जाता है कल जाए मार्केट बेचे बरे। ये देखो भाई, अयांश के चावल तो बहुत गोरा गोरा है। ये देखो, इसको चावल लेके जाएंगे मार्केट में भाई। अयांश इधर देखो, ए अरे ये जा रही है गाड़ी भाई, आगे आगे गाड़ी भी है, पीछे पीछे ट्रैक्टर भी है ना। चावल को ले जाएंगे बेचने के लिए भाई। इसमें और भरो भाई चावल। अयांश, ए अयांश,
ए उठ के आओ, एक ट्रलिया में भरा तनी के। किधर से लेके जाओगे? रोड भी खाली है तुम्हारा। ये लो, ये लो बोरी, बोरी में भरो। नीचे बैठ के भरा। ए ला बताई। ए लो भरो भरो। आओ जल्दी जल्दी भरो। कितना ट्राली गिरवाए हो चावल बाबू? एक अयांश, एक बोरी है कि 2 बोरी चावल है? आए एक बोरी कितना कितना बोरी है? ए सेठ कितना बोरी है? 5 बोरी है। अच्छा, इससे भर भरा डोर दो लो। अरे ट्रैक्टरवा में भरा, ट्रैक्टरवा में भर के ले जा डोरा। एमे भरा ट्रलिया में भरा। हाँ भरा। कितना बजे जाओगे आज मार्केट? कितना बजे लगता है तुम्हारा अयांश? कितना बजे मार्केट लगता है? 4 बजे 5 बजे। तेराजू राजू नहीं लाए? तेराजू भी